इस क्वेश्चन में हमें एक कैपेसिटर और मैग्नेट का अरेंजमेंट दिया गया और हमें बोला गया कि जो साउथ पोल है वो बी वेलोसिटी के नॉर्थ पोल की ओर बढ़ता है और हमें ऑब्जर्वर भी दिया गया यहाँ पे साउथ पोल की ओर से। तो हमें बताना है नेचर ऑफ चार्ज जो यूज होंगे प्लेट्स ए एंड बी। तो इस क्वेश्चन को अगर हम देखें तो यहाँ पे जो हमें लाइन दी गई है वो राइट साइड पे ओवरलैप हो रही है लेकिन लेफ्ट साइड पे ओवरलैप नहीं हो रही है। इसका मतलब जो राइट वाला पार्ट है वो प्लेन के अंदर है और जो लेफ्ट वाला पार्ट है प्लेन के ऊपर है। इसका मतलब यहाँ पे ऐसे समझ सकते हैं लेफ्ट से अगर ये जो रेड कैप है वो नॉर्थ पोल को इफेक्ट कर रहा है, ब्लू कैप है वो साउथ पोल को इफेक्ट कर रहा है। तो हमारे पास जो कैपेसिटर होगा यहाँ पे जो रेड है वो प्लेट ए है एंड जो ब्लू मार्क है वो प्लेट बी है। इस कैपेसिटर के जो प्लेट्स है वो इनटू द प्लेन है और इसका जो प्लेन पार्ट है वो आउट ऑफ द प्लेन है। मतलब कुछ अरेंजमेंट कुछ ऐसा बन रहा है यहाँ पे हम देख सकते हैं। और ये जो हमारे पास नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल, तो जैसा हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जो इनिशियली जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है कुछ इस तरह है, मतलब नॉर्थ टू साउथ जा रही है मैग्नेटिक फील्ड। अगर हम देखें यहाँ पे बोला गया हमें कि साउथ पोल जो है वो नॉर्थ पोल की ओर करीब आ रहा है। इसका मतलब जो इनिशियल जो लेफ्ट से पोजीशन कुछ ऐसा है कि अब फाइनली जो पोजीशन होगी कुछ ऐसा होगा, मतलब साउथ पोल जो इससे थोड़ा क्लोज आ चुका है। तो अगर हम यहाँ पे देखें लेफ्ट से यहाँ पे 3 लाइन की पास हुई थी क्योंकि जो नॉर्थ पोल था, नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल वो दोनों दूर दूर थे, तो कुछ लाइन बाहर से जा रही थी कुछ लाइन अंदर से जा रही थी। तो इनिशियली लेफ्ट से 3 लाइन आ रही थी लेकिन अब क्योंकि साउथ पोल जो है वो क्लोज आ चुका है तो यहाँ पे जो लाइंस क्रॉस करेंगे इससे इस कैपेसिटर के अंदर से वो कुछ लाइन बढ़ जाएंगे। तो लेट्स से यहाँ पे आप 5 लाइन क्रॉस करिए। क्योंकि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइन बढ़ चुकी है मतलब इसका फ्लक्स बढ़ चुका है, इस कैपेसिटर का फ्लक्स बढ़ चुका है। अब जैसे कि हम जानते हैं कि जब भी फ्लक्स में चेंज आता है तो एक करंट इंड्यूस होता है क्योंकि इस चेंज को अपोज करना चाहता है। तो अगर हम यहाँ पे देखें जो इनिशियली जो फील्ड लाइन है वो किस तरह है, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इसे कुछ इस तरह बनानी होगी। और जैसा हम जानते हैं हमारा जो ऑब्जर्वर है जैसे ये जो हमारा ऑब्जर्वर है उस ऑब्जर्वर के अकॉर्डिंग यहाँ पे हमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस तरह लाने के लिए करंट है वो इस ऑब्जर्वर के अकॉर्डिंग हमें क्लॉकवाइज चलाना होगा। क्योंकि अगर हम राइट हैंड थंब रूल लगाएं तो और जो अगर हम इस क्लॉकवाइज टर्न करें अपने फिंगर्स को तो जो हमारा थंब है वो इसमें इनटू जो पॉइंट कर रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पे अगर ये ऑब्जर्वर है हमारा तो अगर हम राइट हैंड थंब रूल से डायरेक्शन देखें तो हमारा जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन की डायरेक्शन आ रही है वो इन साइड आ रही है और हमारे पास जो करंट का डायरेक्शन आ रहा है वो क्लॉकवाइज आ रहा है अकॉर्डिंग टू दिस ऑब्जर्वर। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो जो इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो इस तरह बनी है और हमारे पास जो करंट की डायरेक्शन है वो आगे क्लॉकवाइज। अब जैसा हम जानते हैं कि करंट की डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन दोनों अपोजिट होती है। तो अगर हम बोले कि अगर ये जो करंट है वो क्लॉकवाइज चल रहा है अकॉर्डिंग टू ऑब्जर्वर, क्योंकि हमारा जो ऑब्जर्वर है वो यहाँ पे है, तो अगर ये क्लॉकवाइज चल रहा है तो हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन होगा वो एंटी क्लॉकवाइज चल रहा होगा। इलेक्ट्रॉन अगर करंट ऐसे चल रहा है तो इलेक्ट्रॉन कुछ ऐसे चल रहे हैं। अब जैसा हम देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारे पास प्लेट्स है ये हमारे पास प्लेट ए हो गया, ये हमारे पास प्लेट बी हो गया। तो यहाँ पे क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स प्लेट ए से निकल रहे हैं तो ये पॉजिटिवली चार्ज होते जाएगा और क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स फाइनली घूमकर यहाँ पे प्लेट बी में ऐड हो जाएगा तो नेगेटिव चार्ज होता है। तो हमारे पास जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो हमारे पास जो प्लेट ए है वो पॉजिटिवली चार्ज हो गया एंड प्लेट बी वो नेगेटिवली चार्ज हो गया।